पीयूष भाई, हाँ बोलिए। मेरी ऑफिस के लिए मुझे एक बिलिंग के लिए और अकाउंटिंग के लिए एक अच्छा सा पीसी चाहिए। आपका बजट क्या है? मेरा बजट है 15,000 मैक्सिमम। 15,000। एक काम कीजिए, आप 15,000 छोड़िए, 12,000 में पूरा कंप्यूटर का सेट लेके जाइए। पीयूष भाई, इस सेट में मुझे क्या क्या मिलेगा? इस पूरे सिस्टम की कॉन्फ़िगरेशन की बात करूं तो इसमें आपको मिलेगा Zebronics का मदरबोर्ड, i5 का प्रोसेसर, 8 GB की DDR3 की रैम, Zebronics का कैबिनेट विद SMPS और 256 GB की NVMe और Zebronics का 19 इंच का LED और वो भी कीबोर्ड माउस के साथ। ये पूरा सिस्टम 1 साल की फुल वारंटी के साथ है। अगर आप भी ये सिस्टम खरीदना चाहते हैं तो नीचे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे आज ही कॉन्टेक्ट कीजिए। हमारे यहाँ ऑल इंडिया डिलीवरी भी अवेलेबल है।